टाइपिंग टेस्ट का आज पहला दिन शुरू हो चुका है। चलिए आप सबको दिखाते हैं। ये नंबर 10 का 4 वाला है। टाइपिंग मास्टर प्रो का 10 पैराग्राफ और सर का ये चालू हो चुका है। अमन टॉप करोगे ना इस बारी तुम? काफ़ी सीरियस है, कोई बोल भी नहीं रहा है। रोहित को देखिए, डिस्टर्ब नहीं करेंगे लेकिन दिखा रहे हैं आप सबको। सुबह वाली बैच में हम नहीं थे और उस बैच में हम वीडियोस नहीं बना पाए थे, बट इस वाली बैच में दिखा रहे हैं आप सबको। ये है अंकुश, देख लीजिए इनको, लगता है यही टॉप करेंगे। काफ़ी सीरियस लग रहे हैं। अंकित सर फिलहाल ठीक है, टाइप करो। आज टाइपिंग मास्टर 10 प्रो का 10वां पैराग्राफ हो रहा है। कल 11 पैराग्राफ होगा और इनका कंप्लीट हो चुका है। फ़िलहाल बहुत अच्छा, इनका स्कोर काफ़ी अच्छा आया है। चलिए दिखाते हैं आपको। वेरी गुड, वेरी गुड। वैसे आज के सुबह से बैच जितनी हुई है, अभी तो फ़िलहाल सबका फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी इनका बहुत अच्छा है। कट मत करिएगा इसको, अभी आपका नंबर चढ़ाया जाएगा, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। इनका भी ख़त्म होने वाला है। अपना अपना कंप्लीट होने के बाद कोई भी कुछ नहीं करेगा, पूरा स्कोर चेक किया जाएगा, उसके बाद ही आप कुछ करेंगे। और इनको शायद पता नहीं था, ये 1 मिनट अपना जो है इनका स्पीड और अच्छा आ सकता था, लेकिन ये अपना 1 मिनट बचा भी लिए हैं। आपका जो है और अच्छे से भी स्कोर चढ़ाया जाएगा। ये क्या कंप्लीट हो गया? चलिए इंटर करिए। चलिए इनका भी स्कोर देखते हैं, अंकित विश्वकर्मा का। फिलहाल इनका भी ठीक ठाक कुछ नहीं है। चलिए इंटर करिए, आप भी इंटर करिए, इनका भी चेक करते हैं। 14 नेट स्पीड इनकी 14 है और बाकी 85 है। इनका भी बहुत अच्छा नहीं है स्कोर। इंटर करिए। 19 और 92। फ़िलहाल ये तो अगले राउंड के लिए सिलेक्ट हो चुके हैं, क्योंकि इनका 19 आ चुका है। और आप सबको बताया गया है कि 18 से ऊपर जिनका भी जाएगा उनको सिलेक्ट कर लिया जाएगा अगले राउंड के लिए, पैराग्राफ 11 के लिए। चलिए इंटर करिए आप भी अंकुश। 17 और एक्यूरेसी इनका अगर 94 होता तो इनका 17 पर सेलेक्ट कर लिया जाता, बट इनका भी डिसलेक्ट हो जाएंगे। ये भी आज राउंड में ये आज बाहर हो जाएंगे। चलिए आपका भी दिखाइए। चलिए वेरी गुड, एक्सीलेंट। इनका भी बहुत अच्छा है स्कोर। शाम वाली बैच में ऋषभ, अमन और बेबी, आप लोग अगले राउंड के लिए तैयारी कर सकते हैं। अभी 2 लोग का होना बाकी है। सलीम, मोहम्मद सलीम का हो रहा है अभी, फ़िलहाल इनका चालू है, देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए अमन की तैयारी चल रही है और ये सेलेक्ट हो चुके हैं अगले राउंड के लिए, अभी से तैयारी कर रहे हैं। और ये पहले से डिसाइड कर चुके हैं कि इनको टॉप करना है। इस चेहरे को पहचान लीजिए और ये हो सकता है हेडलाइन कल अखबार में छपे। काफ़ी सही टाइपिंग इनकी है। और सोनम का यहाँ पे शुरू हो चुका है टाइपिंग। देखते हैं इनका कैसा परफॉर्मेंस होता है। और बाकी कुछ लोगों का तो सही था और इनका भी चल रहा है, तो डिस्टर्ब नहीं करेंगे, आप अपना कंटिन्यू करिए। अभी ख़त्म होता है फिर आगे दिखाते हैं आपको। चलिए दिखाते हैं, इनका फिनिश होने वाला है। काफ़ी नर्वस लग रही हैं सोनम, और आप कंटिन्यू करिए। अरे क्या
वाह वाह, वेरी गुड वेरी गुड। आप देख सकते हैं इनका। और ये आप अगर जिन लोगों का टाइपिंग 27-28 जाता होगा तो ये मत सोचिएगा कि ये बहुत कम आया, क्योंकि टाइपिंग ये जो हो रहा है, टाइपिंग 10 प्रो का 10वां और पैराग्राफ हो रहा है। तो जो भी स्टूडेंट देख रहे हैं तो ये मत सोचिएगा कि इतना तो मेरा जाता है, ये इतना बेसिक जाता होगा तो बहुत है, ये पैराग्राफ हो रहा है, ठीक है। तो अगर ये पैराग्राफ आपका जा रहा होगा तब आपका बेस्ट है। तो 10 नंबर का ये पैराग्राफ यानी 10.4 का है, देख सकते हैं, ठीक है। ये चेहरा पहचानिए, ये देखिए सेलेक्ट नहीं हुए हैं, अगले राउंड के लिए सेलेक्ट। थोड़ा दिखा दो अपना फेस, इधर दिखा दो। और ये देखिए, ये देखिए अगले राउंड के लिए सेलेक्ट नहीं हुए ये, भविष्य के टॉपर देख लीजिए।